चेंज ऑफ वेदर की बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है कफ, जो कि मोस्ट ऑफ द टाइम रात को होती है। सर्दियों में कफ बढ़ जाती है, मौसम चेंज होता है, गर्मियों में कफ बंद हो जाती है। इस केसेस में होम्योपैथी कैसे हेल्प कर सकती है, आज उस बारे में बात करते हैं। अगर आपका एक्यूट केस है तो उस केसेस में होम्योपैथिक मेडिसिन सल्फर गिव वेरी गुड रिजल्ट। अगर क्रोनिक है, आपको कोई सप्रेशन हुआ है एक्जिमा का, उस वजह से आपको कफ स्टार्ट हुई है, उस केसेस में आप सोराइनम मेडिसिन यूज करेंगे, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इन दोनों मेडिसिन का आप अकॉर्डिंग टू सिम्टम यूज करें। पेशेंट का मियाज देखें कि उसमें सोरा है, प्रोमिनेंट है, उस केसेस में ये मेडिसिन यूज करें। थैंक यू।